तुमने जिंदगी भर सुना होगा कि उंगलियां चटकाने से गठिया होता है या हड्डियां खराब होती हैं। सब यही कहते हैं, घर वाले और बड़े बूढ़े भी इसे करने से हमेशा मना करते हैं। लेकिन रुको, क्या यह बात सच में इतनी बुरी है जितनी हमें सदियों से बताई जा रही है? मुझे इस पर गहरा शक हुआ, तो मैंने खुद पता लगाने की ठानी कि असलियत क्या है। मैंने कई साइंटिफिक स्टडीज और रिसर्च पढ़ी, दुनिया भर के डॉक्टर्स और रिसर्चर्स से बात की, और गेस व्हाट? जो सबको लगता था, असलियत बिल्कुल उसके उलट निकली। एकदम शॉकिंग। फैक्ट यह है कि डॉक्टर्स और वैज्ञानिकों के अनुसार उंगलियां चटकाने से गठिया नहीं होता। यह आवाज हड्डियों के नहीं, बल्कि जोड़ों के अंदर गैस के बुलबुले फूटने से आती है। कोई नुकसान नहीं। तो अब तुम बिना किसी डर या झिझक के अपनी उंगलियां चटका सकते हो। मिथ बस्टेड।